जो एक्स्ट्रा है वो हटा देंगे। ठीक है, इसके बाद में इसको लगाएंगे, ऐसे रखना है और एक एक पिन को जोड़ देंगे। शोल्डर लगा हुआ है, एक्स्ट्रा शोल्डर नहीं लेना है इस पर। इसको ऐसे रख के और ट्वीजर ऐसे रख के फिर इसको पत्ते को सोल्ड करना, ऐसे कर देना। ऊपर से शोल्डर लगाने की जरूरत नहीं है, उसी शोल्डर में लग जाएगा, इतना इसमें लगा हुआ है।